जी बिस्मिल्लाह। ये डेल का लैपटॉप है, XPS सीरीज़ है ये। इसका मॉडल नंबर है XPS L502X। ठीक है, इसको प्रॉब्लम ये आ रही है, बिस्मिल्लाह। ये इसका चार्जर हम प्लग इन करते हैं। बिस्मिल्लाह, ये चार्जर इसका प्लग इन किया है। ठीक है, तो ये अभी इसको मैंने टर्निंग ऑन करना है। ये चेक करें, पावर बटन में पुश कर रहा हूँ लेकिन ये टर्निंग ऑन नहीं हो रहा। ठीक है, किसी किस्म की कोई लाइट इसकी जो है ना वो ऑन नहीं हो रही, ना ही कोई ब्लिंकिंग कर रही है। ये चेक करें, ये बैटरी की लाइट भी नहीं ऑन हो रही इसकी, और हार्ड की लाइट भी, किसी किस्म की कोई लाइट इसकी ऑन नहीं हो रही, बिल्कुल डेड कंडीशन है। तो चले चेक करते हैं इसको क्या प्रॉब्लम है, किस एरिया में प्रॉब्लम है। तो उसके लिए इसके हमें ओपन करना पड़ेगा। बिस्मिल्लाह, चलें स्टार्ट करते हैं, इसको ओपन कर लेते हैं।